क्षेत्र में पेयजल संकट को दूर करने के लिए जिला अध्यक्ष यूथ कांग्रेस विक्रम दानू ने सीएम को भेजा ज्ञापन, आंदोलन की दी चेतावनी। बंगापानी तहसील में ग्राम सभा दाखिम के कुरवा इजार बजानी तोक में स्थानीय ग्रामीण पेयजल संकट से जूझ रहे हैं। ग्रामीणों को 3 किलोमीटर दूर से पानी लाने को मजबूर होना पड़ रहा है। यूथ कांग्रेस के जिला अध्यक्ष विक्रम दानू ने मुख्यमंत्री को ज्ञापन भेजकर शीघ्र पेयजल व्यवस्था को सुचारू करने की मांग की है। उन्होंने कहा कि जल निगम के द्वारा जल मिशन योजना के तहत लाखों रुपए खर्च करके योजनाएं बनाई गई हैं, लेकिन ग्रामीणों को अभी भी पेयजल संकट से जूझने को मजबूर होना पड़ा है। उन्होंने शीघ्र समस्या का समाधान नहीं होने पर उग्र आंदोलन करने की चेतावनी दी है। भोजन माताओं ने दी आंदोलन की चेतावनी। आदर्श प्राथमिक विद्यालय कुटी में हुई बैठक। आदर्श प्राथमिक विद्यालय कुटी में भोजन माता यूनियन की अध्यक्ष माया देवी की अध्यक्षता में बैठक हुई, जिसमें सरकार से भोजन माताओं को सम्मानजनक मानदेय देने की मांग की गई। अध्यक्ष थापा ने कहा कि सरकार भोजन माताओं की मांगे पूरी करे, उन्हें सम्मानजनक 15,000 रुपये मानदेय, साल के पूरे 12 महीने मानदेय, भोजन माताओं का बीमा किया जाए। उन्होंने कहा कि शीघ्र मांग पूरी नहीं की गई तो ब्लॉक, तहसील और जिला स्तर सहित पूरे उत्तराखंड में धरना प्रदर्शन किया जाएगा। बैठक में सचिव ममता देवी, कोषाध्यक्ष कलावती देवी, पार्वती देवी, राधा देवी, पूनम, रेवती, मोहनी, सुनीता, तुलसी, दुर्गा, जीवंती देवी, सरोज देवी आदि मौजूद रहे। दिल्ली वर्ल्ड बुक फेयर में जंजीर पुस्तक का डॉक्टर दुर्गा प्रसाद ने किया विमोचन। दिल्ली में चल रहे वर्ल्ड बुक फेयर में डॉक्टर महेश कुमार वाइट द्वारा लिखी पुस्तक जंजीर का मुंशियारी बीजेपी के मंडल अध्यक्ष डॉक्टर दुर्गा प्रसाद, एसोसिएट प्रोफेसर, मेवाड़ यूनिवर्सिटी के द्वारा किया गया। उन्होंने डॉक्टर महेश को बधाई दी एवं भविष्य के लिए हार्दिक शुभकामनाएं प्रेषित करते हुए बताया कि डॉक्टर महेश ने सामाजिक जीवन पर आधारित पुस्तकें अज्जला आदमी, समुद्र एक, शांति सी हलचल, बारिश, उधड़ा दिल, गुब्बारे, मेरे घर के सामने एवं जंजीर आदि पुस्तकें प्रकाशित की हैं। वल्थी के होली मिलन कार्यक्रम में शामिल हुए विधायक हरीश धामी क्षेत्रवासियों से शांतिपूर्वक होली का पर्व मनाने की अपील की। क्षेत्र में होली पर्व को हर्षोल्लास से मनाया जा रहा है। विधायक हरीश धामी ने भी वल्थी के होली मिलन कार्यक्रम में शामिल होकर पारंपरिक गीतों के गायन के साथ होली खेली। उन्होंने क्षेत्रवासियों से मुलाकात कर शुभकामनाएं देते हुए जनता की परेशानी भी सुनी। उन्होंने समस्त क्षेत्रवासियों से शांतिपूर्वक होली का पर्व मनाने की अपील की है। इस दौरान बड़ी संख्या में स्थानीय लोग भी मौजूद रहे। घड़दार वार्ड के एक भवन में लगी आग, इमारती लकड़ी जलने से लाखों का हुआ नुकसान। धारचूला नगर पालिका के घड़दार वार्ड में देर रात टीका सिंह गुंजाल के पुराने भवन में अचानक आग लगने से अफरा तफरी मच गई। सूचना पर कोतवाल कुंवर सिंह रावत के नेतृत्व में लीडिंग फायरमैन कृष्ण गुंजाल, फायर सर्विस के अशोक राणा, राकेश ब्रिजवाल, नरेश जोशी, सुजीत कला, दिनेश नाथ मौके पर पहुंचे। 2 घंटे की कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया जा सका। कोतवाल कुंवर सिंह रावत ने बताया कि कूड़े के ढेर में लगी आग ने पुराने भवन को अपनी चपेट में ले लिया, जिसके कारण अंदर रखी इमारती लकड़ी भी जलकर राख हो गई, जिससे पीड़ित को 3 लाख से अधिक नुकसान होने की जानकारी मिली है। काली नदी किनारे धारचूला में लगाए गए क्रेशर प्लांट से उड़ रही धूल से लोग हो रहे परेशान, जताई नाराजगी। तटबंध निर्माण के लिए काली नदी किनारे धारचूला में क्रेशर प्लांट लगाया गया है, जिससे उड़ रही धूल लोगों के लिए मुसीबतों का सबब बनी हुई है। पिछले कई समय से लोगों के द्वारा क्रेशर प्लांट से हो रही परेशानी को लेकर अपनी बात कही गई है, लेकिन प्रशासन के द्वारा लगातार इसकी अनदेखी की जा रही है। वहीं लगातार उड़ रही धूल से परेशान लोगों ने नाराजगी जताई है। ये है कि मतलब ये क्रेशर है और उसके साथ साथ ये बच्चे सुबह शाम खेल ही रहे हैं यहाँ पे। और सबसे पहले ये बच्चों को भी प्रॉब्लम है और वैसे में ये जो आपदा पीड़ित है यहाँ इनको भी प्रॉब्लम है। और सबसे पहले प्रॉब्लम तो आपदा पीड़ित को है और यहाँ 24 घंटा धूल उड़ ही रहा है। जैसे सुबह 4 बजे से खेलते हैं तो शाम को ये 6-7 बजे तक खेलते हैं और फिर इसमें बीमारी भी पड़ी रहे आदमी। जैसे क्रेशर चल रहा है हमारा, तो ये सुबह 8 बजे से स्टार्ट हो जाती है और फिर शाम को ये लगा लो 5 बजे लगभग बंद हो जाती है। उसके बाद 8 बजे से फिर सुबह तक चालू रहती है। क्रेशर में ये इतनी धूल है कि धूल का मतलब अभी ये देख रहे बिल्डिंग पूरी सफेद हो चुकी है। कहते हैं नीचे नदी के किनारे जो यहाँ पे क्रेशर चल रहा है, इससे काफ़ी प्रदूषण हो रहा है। इसमें बच्चे यहाँ पे छोटे छोटे 1.5 महीने, 2 महीने, 6 महीने के, साल भर के छोटे बच्चे हैं और यहाँ पे बुजुर्ग लेडीज हैं जिन्हें खाने वगैरह सब कुछ में पानी वगैरह सब कुछ गंदा हो रहा है। और यहाँ पे जो भी इंसान थोड़ी देर भी बाहर बैठता है खाने में भी मतलब धूल की मात्रा इतनी हो जाती है कि जो
हर तीसरे दिन यहाँ पे किसी को टाइफाइड, निमोनिया, ऐसे कि पीलिया, ऐसे प्रदूषण होते रह रहा है। यहाँ पे सब लोग बीमार पड़ रहे हैं और कोई भी यहाँ पे सही नहीं है।